बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, महकमा मौसमियात की ताज़ा तरीन और आम अपडेट के साथ आप इसमें हाज़िर हैं। जी नाज़रीन, महकमा मौसमियात की ताज़ा तरीन और आम अपडेट के मुताबिक आज बरोज़ मंगल को मुल्क के अंदर मौसम कैसे रहेगा। महकमा मौसमियात की ताज़ा तरीन और आम अपडेट के मुताबिक आज तमाम सूबों के अंदर मौसम कैसा रहेगा। महकमा मौसमियात ने ताज़ा तरीन रिपोर्ट जारी कर दी है। जी नाज़रीन, मुकम्मल और ताज़ा तरीन रिपोर्ट जानने के लिए वेदर लवर से रिक्वेस्ट है, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, साथ मौजूद बेल आइकन भी दबा दीजिए। नाज़रीन, महकमा मौसमियात की ताज़ा तरीन और आम अपडेट के मुताबिक आज मुल्क के पेशतर इलाकों के लिए ये पेशगोई है कि आज मुल्क के तमाम पेशतर इलाकों के अंदर ज़्यादातर इलाकों में मौसम मंगल के रोज़ खुश और सर्द रहेगा। ताहम पंजाब के मैदानी इलाकों में रात और सुबह के औकात में स्मोक और धुंध में इजाफे का इम्कान मौजूद है। नाज़रीन, महकमा मौसमियात की ताज़ा तरीन और आम अपडेट के मुताबिक गिलगित बल्तिस्तान में मुतलक जुज़वी तौर पर आलूद भी रहेगा। महकमा मौसमियात का कहना है कि आज गिलगित बल्तिस्तान, उसके साथ साथ खैबर पख्तूनख्वा के बलाई इलाकों के अंदर और उसके साथ साथ सिंध के लिए पेशगोई है। पंजाब के मैदानी इलाकों के लिए ये पेशगोई है कि आज तीनों या चारों सूबों के अंदर ज़्यादातर स्मोक में इजाफे का इम्कान मौजूद हो, जबकि इस्लामाबाद में मौसम खुश और तेज़ तरीन सर्द रहने का इम्कान मौजूद है। इस्लामाबाद में मज़ीद सर्दी में इजाफे का इम्कान महकमा मौसमियात ने ज़ाहिर